एक पेंगुइन था जिसका नाम पिंगो था और एक समंदरी बगला था जिसका नाम सौरा था। दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। वो रोज समंदर के किनारे मिलते थे। सौरा इसे आसमान की कहानियां सुनाती थी और पिंगो को ऐसा महसूस होता था जैसे वो भी आसमान की सैर कर रहा हो। एक दिन सौरा ने पिंगो से कहा, मेरा कबीला यहाँ से बहुत दूर जा रहा है, मुझे भी उनके साथ जाना होगा। ये कहकर वो चली गई। पिंगो को बहुत दुख हुआ। वो रोज सुबह सौरा का इंतजार करता, लेकिन सौरा कभी वापस न आई। फिर एक दिन सौरा का दिया हुआ सीशेल पिंगो के हाथ से गिरकर समंदर में बह गया। ये देखकर पिंगो जार और कतार रोने लगा, क्योंकि कोई भी इसको लाइक और सब्सक्राइब नहीं करता था।